फिट करते हैं। ये देखें ये इसके लॉक हैं, ठीक है, ये 3 उस तरफ है और 2 इस तरफ में, ये टूटा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ये लॉक ये देखें फ्रंट पे, ये देखें ये फ्रंट पे ये इनकी जगह बनी हुई है। तो ये लॉकों में लॉक लगा के इसको नीचे करेंगे और पेच लगा देंगे, ठीक है जी। ये देखें ये लग गया, पेच लगा के तो इसको कनेक्शन कर देंगे। जल्दी से हम पेच लगा लेते हैं। इसको ऑन करते हैं और आपको चेक करवाते हैं। ये 30 सेकंड का हमें लगाया, टाइम लगाया 30 सेकंड। ये आवाज़ पंखे की आ रही है, ठीक है जी। तो पंखे को हम उतारते हैं और इसको ठीक करते हैं कि इसमें ये देखें जी, इसका ये पूरा हिस्सा जो जिसमें पंखा लगा हुआ है उसको बाहर निकाल लिया है। अब इसका पंखा ये वाला उतारते हैं, ऐसे ये उतर जाएगा। इसमें ये 2 पेच लगे होते हैं, ये पेच खोल के हम मोटर को बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए जी, हमने इसको 220 वोल्ट दिए हैं और ये इसकी आवाज़ आ रही है आपके सामने, ठीक है। अब इसको हम सोल्व करते हैं कि इसको सोल्व कैसे करना है। इसको बंद किया और इसमें ये पेज 2 लगे हुए हैं, इनको खोलेंगे। ये बुश को भी ये देखें, इसमें ये बैरिंग लगा होता है, ठीक है। थोड़ा सा ये बैरिंग है, इसके अंदर ये बैरिंग है। तो ये बैरिंग खुश्क होने की वजह से भी आवाज़ आ सकती है। तो इसको हम थोड़ी सी हम ग्रीस या तेल देंगे और इसको बंद करके चेक करते हैं। ये हमने साफ़ कर लिया, इसके ऊपर लगा दिया। अब इसको चेक करवाते हैं। ये देखें ये इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है, जो आवाज़ आती थी वो ख़त्म हो गई, ठीक है। ये क्योंकि बल्ब हमने सीरीज़ में लगाया हुआ तो इसलिए इसकी स्पीड कम है, तो जब उसमें लगा होगा तो इसकी स्पीड भी ठीक हो जाएगी। अब हम इसके अंदर फिट करने लगे हैं। ये देखें ये इसके ये वाले देखें, ये और ये निशान है, इसके 2 क्लिप बने हुए हैं। तो ये इसमें आ जाते हैं और पीछे से ये पेच लग जाते हैं, ठीक है जी। ये वीडियो बहुत मुश्किल से बनती है, आपके सामने ये देखो हाथों का क्या हाल हो गया। तो ये आपके लिए ही हम बनाते हैं और आप अगर हमें रिस्पांस अच्छा देंगे, हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तो हमारी हौसला अफजाई हो जाएगी और बेहतर हम आपके लिए और अच्छी वीडियो बनाएंगे जो आपकी इल्म में इजाफा करेगी। टेक्निकल चीज़ें हैं, ये हर बंदे की ज़रूरत की चीज़ें होती हैं जो हर घर में काम आती हैं, ठीक है जी। ये देखें ये इसको फिट कर लिया, आप इसको इस बॉडी के अंदर फिट करते हैं, ठीक है जी। ये देखें बैक साइड पे देखें, ये इसके यहाँ पे क्लिप आने और नीचे एक पेच लगना है इसको। तो यहाँ पे फ्यूज़ इस तरफ जो है वो अटक रहा है, तो उसको निकाल लेते हैं भाई। मुकम्मल फिटिंग कर ली है, तो फिटिंग में हम चला के इसको चेक करते हैं, ठीक है। मेन लगा दिया, ये 30 सेकंड हमने टाइम लगाया। ये देखें इसका वो जो साउंड था वो वाला वो ख़त्म हो गया। अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया, क्योंकि ये वीडियो बहुत मुश्किल से बनती है, तो आपके लाइक करने से या बेल आइकन को प्रेस करने से हमारी हौसला अफजाई होती है।